Good morning to all of you. Welcome to VPIC online classes. How are you all? I hope you are all good. I am your English teacher Shivani ma'am. Today we will revision this chapter 3. What dash noise. What dash noise means क्या होता है बच्चों? देखिए, दिस इज अ पोएम. यह एक पोएम है. पहले हम आपको ये पोएम गा करके बताएंगे, फिर हम आपको इसका अर्थ भी बताएंगे. बच्चों देखिए, इस पोएम को कैसे हम अब सिंग करते हैं. हम आपको क्लास में भी ऐसे ही गा गा के बताते हैं, वैसे ही हम आपको यहाँ पर भी गा गा के बताएंगे. Tweet, tweet, who that's tweeting? I am trying to sleep. It's not the fish, it's Masdiba. Birds are woof woof. Where that bark coming from? It's coming from the garden. It's not the monkey. It must be the dog. Ba ba ba. That's a very loud ba. Is it the cow? No, it's the sheep. Sa. G. Now for that noise, the bird, the dog, the fish, the cow. No, it's father. He fast sleep. He snoring. जब snoring means होता है जब सोते वक्त जो हम लोग बोलते हैं ना, जिसको खर्राटे लेना, वो होता है. तो आप लोगों को यहाँ पे बच्चों व्हाट दैट नॉइज मीन्स, जब आवाज़ कैसी है, किसकी आवाज़ है, आज हम इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे. ट्वीट ट्वीट. यहाँ पे एक गर्ल्स है, वो कहती है ट्वीट ट्वीट. हु स्टार्ट्स ट्वीटिंग मीन्स क्या ट्वीट ट्वीट कौन कर रहा है. आई एम ट्राइंग टू स्लीप. मैं सोने की कोशिश कर रही हूँ. इट्स नॉट द फिश. या फिश तो नहीं है. इट्स मस्ट बी द बर्ड. यह जरूर चिड़िया की आवाज़ है. वुफ वुफ. वेयर दैट बार्किंग कमिंग फ्रॉम. ये भौंकने की आवाज़ कहाँ से आ रही है. इट्स कमिंग फ्रॉम द गार्डन. या गार्डन से, बगीचे से आ रही. इट्स नॉट द मंकी. या बंदर नहीं है. इट्स मस्ट बी द डॉग. या डॉग की भौंकने की आवाज़ है. बाबा. बाबा कौन करता है बच्चों. देयर इज़ वेरी लाउड बा. बा की आवाज़ बहुत तेज होती है. इज इट द काऊ. या काऊ तो क्या है, काऊ है. नो, इट इज़ द शीप. या भेड़ की आवाज़ है. अब बच्चों जे नाउ व्हाट दैट नॉइस. अब यह आवाज़ कैसी है. जी अब यह आवाज़ कैसी है. द वर्ड क्या यह चिड़िया. द डॉग क्या यह कुत्ता है. द फिश क्या यह मछली है. द काऊ क्या यह गाय है. नो, इन सब में से कुछ नहीं. इट्स फादर या पिताजी हैं. ही इज़ फास्ट स्लीप. वह बहुत तेज सो रहे हैं. ही इज़ स्नोरिंग. स्नोरिंग मीन जैसे होता है ना, बहुत तेज लोग सोते हैं तब खर्राटे ले लेके, वैसी स्नोरिंग आवाज़ आती है. तो बच्चों आप लोगों को पता चला इस चैप्टर के बारे में. हमने आपको जो बच्चे अभी अगर न्यू एडमिशन करवाए हैं, उन बच्चों के लिए, जो बच्चे 3rd चैप्टर नहीं पढ़े हैं, उन बच्चों को मैं बता दूं कि आप लोगों को मैंने ये पोएम 4 लाइन, आप लोग ये पोएम लर्न कर लीजिएगा. बहुत ही जल्द आप लोग के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, तो ये एग्ज़ाम के पेपर में ज़रूर आएगी. और 2 डेज़ योर होमवर्क. आप लोग को अपनी इंग्लिश SW कॉपी में 4 लाइन पोएम राइट एंड लर्न करनी है. आज के लिए इतना ही. आगे के चैप्टर हम आपको नेक्स्ट वीडियो में रिवाइज कराएंगे. ओके बच्चों, थैंक यू सो मच. स्टे होम, बी सेफ, बाय बाय.